आज हम रेफ्रिजरेटर पे जो फॉल्ट आते हैं उसको देखेंगे। मेनली रेफ्रिजरेटर में कंप्रेसर नहीं चालू होता है, कभी कभी जो थर्मोस्टेट में सप्लाई नहीं जाता है वहाँ पे, या पावर सप्लाई बोर्ड ख़राब है, या मेन कॉर्ड ख़राब है, ये हमको प्रॉपर्ली चेक करना पड़ेगा। अभी रेफ्रिजरेटर पे हम लोग देखेंगे कि ये किस प्रकार से फॉल्ट आते हैं और कैसे क्या रहते हैं। हमारे पास में ये एक 180 लीटर का रेफ्रिजरेटर है, सिंगल डोर, जिसे हम डीसी रेफ्रिजरेटर कहते हैं। इसका मतलब है डायरेक्ट कूलर। अगर कभी फ्रिज चालू नहीं होता है, कूलिंग नहीं करता है, तो हम लोग चेक कर सकते हैं। सबसे पहले टेस्टर से बॉडी को चेक करना पड़ेगा आपको कि कहीं करंट लीकेज तो नहीं है। उसके बाद में मेन स्पॉट में सप्लाई जा रहा है क्या, जिस बोर्ड में जहाँ से सप्लाई हम ले रहे हैं वहाँ पे से इसको 230 मिल रहा है क्या। आपको टेस्टर की सहायता से बोर्ड को चेक करना पड़ेगा, या मल्टीमीटर क्लैममीटर की सहायता से वहाँ पे 230 वोल्टेज अवेलेबल है। उसके बाद से यहाँ से जो आपको मेन स्पॉट में सप्लाई आता है, यहाँ पे ये न्यूट्रल फेस आ रहा है कि आपको चेक करना पड़ेगा ये फ्यूज हो गया है क्या। फ्यूज इसके अंदर फ्यूज रहता है 5 एम्पियर का, उसको आपको चेक करना पड़ेगा। तो अगर यहाँ से यहाँ तक की सप्लाई आ रहा है तो थर्मोस्टेट में से इनपुट में जो फेस जा रहा है वो आउटपुट में फेस आ रहा है क्या, वो आपको चेक करना पड़ेगा। उसका आउटपुट का फेस ये रेड कलर का वायर है जो कैबिनेट के अंदर से थर्मोस्टेट से आया हुआ है। उसके बाद में रिले में 230 वोल्टेज आ रहा है कि वो चेक करना पड़ेगा। अगर 230 वोल्टेज वहाँ पे आ रहा है फिर भी कंप्रेसर चालू नहीं हो रहा है, तो आपको OLP की कंटिन्यूटी चेक करना है। OLP अगर खराब है, ओपन है, तो आपको उसको बदलना पड़ेगा। 230 वोल्टेज आने के बाद में ये कंप्रेसर चालू हो जाएगा। अगर रेफ्रिजरेटर लीकेज है तो एम्पियर चेक करना पड़ेगा। अगर करंट कम लेता है तो इसका मतलब रेफ्रिजरेटर लीकेज है। उसमें डिस्चार्ज लाइन गर्म नहीं होगी और कंडेंसर भी गर्म नहीं होगा, सक्शन ठंडी नहीं होगी, और फिल्टर है जो रूम टेम्परेचर के ऊपर नहीं जाएगा। इससे आप ये समझ लेंगे कि मशीन में ये लीकेज है करके। अगर फ्रिज चालू भी हो रहा है और ठंडा नहीं कर रहा है और ये भी चीज़ नहीं हो रही है और कंप्रेसर में से आवाज़ आ रहा है, तो इसका मतलब कंप्रेसर लेस पंपिंग भी है, उसका पंपिंग चेक करना पड़ेगा। लीकेज है मशीन और कंप्रेसर लेस पंपिंग है, तब भी हमको कंप्रेसर का पहले पंपिंग चेक करना पड़ेगा। बाद में सिस्टम में नाइट्रोजन का प्रेशर डाल के 200 PSI, फिर उसको आपको चेक करना पड़ेगा कि ये लीकेज है कि नहीं। तो सबसे पहले आपको कंप्रेसर चेक करना पड़ेगा। कंप्रेसर अगर ओके है और रेफ्रिजरेटर चालू हो रहा है लेकिन कूलिंग नहीं आ रही है, तो हो सकता है कि आपका ये रेफ्रिजरेटर, ये कैपिलरी है, ये चोकअप है, कैपिलरी में चोकअप है, रह के चोकअप निकल जाता है और वापस चालू हो जाता है। तो ऐसे इसमें फिल्टर ठंडा होगा, कैपिलरी पे स्वेटिंग आएंगी, तो आपने समझना चाहिए कि रेफ्रिजरेटर जो है वो चोकअप है करके। इसमें जो भी फॉल्ट आता है समझो गैस से संबंधित लीकेज है, चोकअप है, इसमें हम लोग गैस चार्जिंग करते हैं सिस्टम को फ्लश करने के बाद में। अगर लीकेज है तो प्रेशर डालने के बाद में आपको कहीं से लीकेज दिख जाता है, आपको ये जॉइंट्स है, ये सारे जॉइंट चेक करने का है। ये सारे जॉइंट चेक करने के बाद अगर कहीं से लीकेज मिल जाता है तो उसको आपको ब्रीजिंग करके जो जॉइंट को बंद करना पड़ेगा और उसके बाद में पुनः नाइट्रोजन प्रेशर डाल के लीकेज चेक करना पड़ेगा। इसी आधार पे हम लोग आगे गैस चार्जिंग कर सकते हैं। अगर आपका फ्रिज का लाइट चालू नहीं हो रहा है तो आपको लाइट चेक करना पड़ेगा। लाइट का स्विच और लाइट जो एसेसरी रहती है वो OLP, रिले, थर्मोस्टेट, लाइट और लाइट स्विच, ये है इलेक्ट्रिकल से संबंधित और मेन स्पॉट। और अगर कंप्रेसर चालू होता है, कूलिंग नहीं आती है, तो हमें तो लेस पंपिंग या लीकेज का जो फॉल्ट है वो देखते हैं। जो भी हमको करना है हम ये चार्जिंग लाइन, प्रोसेस लाइन से करके बताएंगे। यहाँ तक कि हम देखते हैं कि तो कई प्रकार के कूलिंग के, नो कूलिंग के फॉल्ट आते हैं, जो कि आगे के वीडियो में हम अभी गैस चार्जिंग का बाद में देखेंगे। थैंक यू।